अस्सलाम वालेकुम। सिर्फ 5 मिनट में रेडी सैंडविच। ऐसा टेस्ट के बाहर का सैंडविच भूल जाओगे। प्याज, टमाटर, शिमला मिर्ची, मेयोनीज, शेजवान सॉस, ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट डाल के मिक्स कर दो और ब्रेड पे डालो मटेरियल। आपको चीज वाला सैंडविच पसंद है या सिंपल, कमेंट में जरूर बताना। ब्रेड से कर दो कवर और उस पे लगाओ शेजवान चटनी। सारे इंग्रेडिएंट डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, चेकआउट जरूर करना। ककड़ी टमाटर डालो और उस पे डालो चाट मसाला, चीज डालो और ब्रेड डाल के कवर कर दो। पैन में डालो बटर और अच्छे से टोस्ट कर दो और आपका सैंडविच रेडी है सिर्फ 5 मिनट में। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।